हेलो गाइस के साथ सभी लोग उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक हैं। तो गाइस मेरा नाम है फैजल, आप देख रहे हो कराची टेक्निकल। गाइस ये मेरा न्यू चैनल है, तो इसमें मैं आपको क्या करूँगा, इसमें मैं आपको ट्रिक्स बताऊँगा, टिप्स बताऊँगा, जैसे थंबनेल एडिट करना और जैसे कुछ भी एडिट करना, वीडियो एडिट करना, टिकटॉक बनाना, तो ऐसे ही शायरी वाली वीडियो बनाना, ऐसे टिकटॉक बनाना। तो इसी तरह से मैं आज आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताएं, जिससे आपका हल हल बिल्कुल मसला बिल्कुल हल ही हो जाएगा। और ये चीज़ टिकटॉकर के लिए बहुत मेन है। वो कैसे मैं आपको बता दूँ कि जब आपको आप टिकटॉकर को तो काफ़ी ज़्यादा टिकटॉकर को शौक होगा कि ना हम लोग अपने अपने खुद के मुंह से शायरी बोले। ये शायरी आती है लेकिन बोलते तो बैकग्राउंड से बहुत शोर आता है, बच्चों का पंखे का बहुत शोर आता है। तो जैसे कभी आपको मेरी आवाज़ बिल्कुल साफ सुनाई दे रही होगी, ये मेरी आवाज़ अभी साफ बिल्कुल बैकग्राउंड का बहुत शोर है, लेकिन मैंने खुद ही में साफ की होगी एडिट करके। और कैसे करते मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखिए, बेल आइकन कॉल कर दीजिए, इससे क्या होगा हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। सो गाइस ये एडिटिंग हमारी होने वाली है कपकट से। कपकट ये बहुत ही अच्छा है, पे एडिट करने के लिए भी बहुत अच्छा है और बकाया चीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा है। ये आपको प्ले स्टोर, ऐप स्टोर, गूगल, ये आपको इन सब चीज़ों पे आसानी से आपको मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा ऐप है। मैं अपनी खुद की भी एडिटिंग इससे करता हूँ, टिकटॉक की, यूट्यूब की तो बड़ा फर्स्ट वीडियो है, टिकटॉक की मैं एडिटिंग इसी से करता हूँ। तो ये बहुत लैग कर रहा है मोबाइल मेरा आज। तो इसके बाद आने के बाद आपने न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करके वीडियोस में चले जाना है। यहाँ पे आपको शुरू में एल्बम्स वाला आएगा, तो उसमें उसको क्लिक करने के बाद अपने कैमरास में चले जाना है। वहाँ पे आपको और चीज़ें मिल जाती है। ये एडिटिंग मैं करने वाला हूँ। मेरे पास एक वीडियो है जो मैंने अभी बनाई थी थोड़ी देर पहले मैंने ये वीडियो बनाई थी। सो मैं उसी से दोबारा से उसी के ऊपर मैं एडिटिंग करने वाला हूँ। उसको क्लिक करने के बाद आपने ऐड वन पे चले जाने, ये बराबर में आपको मिल जाएगा। ऐड वन पे जाने के बाद आपने में वॉल्यूम फुल करके सबसे पहले आपको वीडियो दिखा देता हूँ। जैसे ये अभी आपको बैकग्राउंड बहुत ही शोर सुनाई दे रहा होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा शोर सुनाई दे रहा होगा। तुम्हारे लिए होता है। ये आपने अभी वीडियो सुन ली। तो सबसे पहले आपने कपकट एडिटिंग वाले को डिलीट करना है, क्योंकि ये आपकी वीडियो जो होगी उसके एंड में ये आपको नजर आएगा, तो आप इसको डिलीट कर देना। इसको क्लिक करके डिलीट कर देना। सो वो करने वीडियो के बैकग्राउंड नॉइज को हटाने से पहले आपने उस वीडियो को क्लिक करना है और एंड में चले जाना है। एंड में जाने के सबसे लास्ट में आपको लास्ट सेकंड या लास्ट में दिखेगा रिड्यूस नॉइज दिखेगा, तो आपने उसको क्लिक करना है। इसको आपने ऑन कर देना है। ये आपको यहाँ पे लगाना है रिड्यूस नॉइज इन प्रोग्रेस, ठीक है। ये अभी आप देखें वीडियो में अभी थोड़ा बहुत शॉट खत्म हो चुका है। नेक्स्ट स्टेप है बैकग्राउंड सॉन्ग। वो आपको यूट्यूब पे आपने सर्च कर देना है बैकग्राउंड म्यूजिक नो कॉपीराइट, वो आपको आसानी से मिल जाता है। फिलहाल मैंने टिकटॉक से ही निकाला है। आपने हेड साउंड पे जाके एक्सर्ट पे चले जाने, एक्सर्टेड पे चले जाने। जब सब मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ, ये क्लिक किया, ये एक्सर्टेड पे चले जाने। इस पे जाने के बाद मैंने एक सॉन्ग ऑलरेडी लिया हुआ था, ये रहा वो, ठीक है। ये सॉन्ग बहुत बड़ा है, तो इसको मैं सबसे पहले क्रॉप करूँगा। ये बहुत बड़ा सॉन्ग है, 36 सेकंड का सॉन्ग है। सबसे पहले मैं इसको क्रॉप करूँगा। इसको क्लिक करके आपने वापस से बैक पे कर देना है। अभी ये बहुत है, तो मैं इसको और भी क्रॉप करूँगा। अभी भी ये थोड़ा बहुत ज़्यादा है, तो मैं वापस से इसको कर देता हूँ। अभी आप सुनिए, मैं ख्याल से सही हो गया। अब मैं सबसे पहले दोबारा से एक और चीज़ भी करूँगा मैं आपको, वो भी आप देख लीजिए। आप वॉल्यूम पे जाके इसको आप 100 कर देंगे तो आपकी आवाज़ ज़्यादा हो जाएगी। आपने अक्सर देखा होगा माइक वो लोग यूज़ नहीं करते हैं, वो लोग अपनी कपकट से एंड से अपनी आवाज़ को तेज़ कर देते, वॉल्यूम में जाके आवाज़ को 100 कर देते। अब आप देखिए ये सॉन्ग बहुत बड़ा था, मैं इसको आगे से भी क्रॉप कर दूंगा। देखो, तो अब ये वीडियो हमारी हो चुकी है रेडी। सो आपको ये वीडियो टिकटॉक पे देखने को मिल जाएगी। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।